चलो और रख दें। चलो एक बार और। आज हमारे इस नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास i20 डीजल है, जो कि इसमें इंजन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। जैसे कि इंजन में आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है और ब्लैक स्मोक प्लस वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है इसमें। तो अभी इसमें देखते हैं क्या करना पड़ेगा, इंजन खोलना पड़ेगा कि नहीं इसको। चलो रख दें। चलो एक बार और। बस अभी इसमें जो है आवाज़ देखें कितनी ज़्यादा ख़तरनाक आवाज़ है और स्मोक की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा है। तो इसको अभी इसका इंजन खोलना पड़ेगा हमें। तो इंजन इसका पूरा खुलवाते हैं, फिर देखते हैं। इसमें हमें इसका इंजन खोलना पड़ेगा और इसका देख सकते हैं कितना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो इसमें कहाँ से दिक्कत हो सकती है। अभी ये जैसे कि हमें देखने में ये आ रहा है कि इसका जो पिस्टन है, पिस्टन हेड में टच हो रहा है, लड़ रहा है। तो अभी खोल के देखते हैं ये लड़ रहा है कि नहीं, क्योंकि अभी 10,000 किलोमीटर भी नहीं चली है, इंजन बना था किसी के यहाँ। तो अभी हम इसको खोल के पूरा देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तब तक लिए हमारे वीडियो में बने रहिए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो अभी इसमें देख सकते हैं बहुत जुगाड़ किया हुआ है तामझाम की। गाड़ी का जो सामान है कहीं निकल के भाग ना जाए। देख सकते हैं किस तरीके से जुगाड़ किया है। तो भाई ऐसा जुगाड़ चलता नहीं है गाड़ी में। बाकी देख सकते हैं अभी देखते हैं इसमें आगे क्या क्या निकलता है। क्योंकि इंजन इसका खुल चुका है और इसमें हम जो है इंजन निकाल लिए हैं अभी बाहर। अब इसमें देखते हैं इंजन खोलेंगे कहाँ से दिक्कत है। तो अभी आ जाओ दिखाते हैं। इंजन अपना इधर है। अब इसको पूरा बैठेरेंगे, फिर इसमें देखेंगे दिक्कत कहाँ से है ना। तो अभी इंजन जो कि बाहर निकाल दिए हैं हम पूरा गाड़ी से। तो अभी इसको पूरा खोलेंगे, जो कि कंप्लीट इंजन ही निकालना पड़ा हमें। और इसमें जैसे कि देखने में आ रहा है एलसील वगैरह लीक है। ये पूरा अच्छी तरीके से सफाई करके फिर इसकी फिटिंग होगी। और सलेंसर में देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कार्बन है, तो इसको भी क्लीन करना पड़ेगा अच्छे से। और टर्बो की लीकेज भी है। तो अभी इस साइड में इनटेक मैनिफोल्ड में भी देख लेते हैं कितनी गंदगी है, जो कि इसमें भी बहुत ज़्यादा कचरा है। ये देखिए। तो इसको पूरा खोलना पड़ेगा। तो अभी जो कि हमने इसका गियर बॉक्स खोल दिया है। अब इसमें देखते हैं जो मोबिल का लीकेज था वो कहाँ से था, क्योंकि अभी तो 10,000 भी नहीं चली है गाड़ी, इंजन बना था। तो इसको चेक करते हैं सील में लीकेज क्यों बना है इसका। ले इधर दिखाओ तो अभी तो पहला नंबर तो इसमें ये देखो, ये सील जो इसकी बैठाई हुई है ये एकदम टेढ़ी है। इस साइड में ज़्यादा ठुकी है, इस साइड में कम ठुकी है। और दूसरा नंबर ये सील जो लगी है लोकल लगी है। और ये सील ठोकते समय ये क्या हुआ है देखिए, बीच बीच में फाड़ गया है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए जगह जगह पर पता नहीं क्या कट मार दिए हैं।
कई जगह कट लगा है, तो इसी की वजह से जो सील लीकेज है, यही रास्ते से जो है मोबिल नीचे को गिरता था। तो यही होता है सब चीज़ देखने का। ये देखिए अभी सील तो नई पड़ी है, ये देखिए सब फट गया है। तो कभी भी अगर इंजन वगैरह करें तो फिर ये चीज़ ज़रूर ध्यान से देखें। और सील भी टेढ़ी ठुकी है, तिरछी है, इस साइड ज़्यादा है, इस साइड कम है। तो जो मोबिल लीकेज था यहीं से था। बाकी और खोलते हैं इसमें क्या दिक्कत होगी। बने रहिए हमारे इस वीडियो में। अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैनिफोल्ड हमने खोल दिया है। जो कमी है इस गाड़ी में वो 4 नंबर सिलेंडर में है, क्योंकि 4 नंबर सिलेंडर में दिक्कत है। 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा, 4 नंबर सिलेंडर से ही आवाज़ आ रही है। और बाकी ये ठीक है थोड़ा, और 4 नंबर तो बिल्कुल नहीं काम कर रहा है, ये काम नहीं कर रहा है। बाकी ये 3 तो काम ठीक कर रहा है, ये ही नहीं कर रहा है। तो अभी खोलते हैं, देखते हैं 4 नंबर में है किसी और में है। तो अभी इंजन जो कि अभी बंद ही है, खुल रहा है। लगे रहो भैया, लगे रहो। तो अभी जो भी चेंबर खोल दिया है, अब देखते हैं इसमें कहाँ से कमी थी। जो बोला था हमने 4 नंबर में दिक्कत है, तो 4 नंबर भी देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ज़रा पास में आओ। तो अभी देखिए इसमें इसका जो पीस है बेयरिंग कट गया है पूरा। तो यही जो है पिले, इसमें पिले हो गई कनेक्टिंग रॉड में, ये जाके पिस्टन पे टच होने लग गया, इसीलिए आवाज़ आने लग गई ज़्यादा। बाकी सब सही है इसमें का, बस सिर्फ 4 नंबर में। तो अभी हम इसका पूरा क्रैंक निकालेंगे और साथ में हेड भी अभी खोल रहे हैं। तो देखते हैं इसमें कहाँ से है और इसमें कैसा काम हुआ है, क्योंकि अभी 10,000 भी नहीं चली है गाड़ी। तो अभी इसी पर हम देखेंगे। तो अभी इस इंजन में हमें और एक कमी नज़र आई है, जो कि वो कमी होनी नहीं चाहिए। अभी इधर लाओ। अभी देखिए इंजन कोई भी भैया अगर बांधते हैं तो ये जो ट्यूब इतनी लगा दे रहे हैं 3 बाउंड, इतनी ज़्यादा ये नुकसान करती है गाड़ी को। अभी देखिए ये आयल वाली गैलरी है, इसमें देखिए पूरा फंसा हुआ ट्यूब। ये देखिए इतनी ट्यूब फंसी हुई है। तो ये क्या होता है, मोबिल की सप्लाई रोक देता है, अंदर जाके फंस जाता है। तो इतनी ट्यूब नहीं लगानी चाहिए जितनी लगी हुई है। ले आओ पास में। तो अभी ये देखिए 4 नंबर सिलेंडर में देखिए पिस्टन पूरा लग रहा है हेड पे। देखिए किस तरीके से पूरा एकदम ठकाठक लग रहा है इस पे। तो जो कमी थी वो 4 नंबर में ही थी। और इसका सिलेंडर ये वाला, इसमें पानी आ रहा है, ये देखिए हेड में ये वाला भी सिलेंडर कम काम कर रहा है। और 4 नंबर तो बिल्कुल नहीं काम कर रहा है, सिर्फ 2-3 का काम कर रहा है बस। 1 नंबर और 4 नंबर काम नहीं कर रहा है। ये देखिए इसमें पूरा ये भी कम काम कर रहा है, यानी कि बहुत कम। और ये गैस किट भी देख लेते हैं कौन सी पड़ी हुई है। तो गैस किट भैया एकदम रद्दी है, एकदम लोकल गैस किट पड़ी हुई है इसमें। इसका कोई जात बिरादरी है ही नहीं, एकदम लोकल है। और इधर दिखाओ, चार इधर देख सकते हैं। ये 4 नंबर सिलेंडर है।
तो ये बिल्कुल नहीं काम कर रहा है। तो अब इसको और खोलते हैं, देखते हैं क्रैंक कैसी है, बची है कि नहीं। तो अभी जो है इसका हमने कैप खोल लिया है और ये कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक देख सकते हैं किस तरीके से ये कट गई है। देखिए कितना कटा हुआ है, बहुत ज़्यादा कट गया है। अब इसको हम पूरा निकालेंगे और इसको देखेंगे कि इसमें जो बिगन लगे हैं वो कौन से लगे हैं और ये टूटी क्यों, दिक्कत क्यों आई है, क्योंकि 10,000 भी अभी गाड़ी नहीं चली। तो इसमें हम बताएंगे क्यों इसमें प्रॉब्लम आई है ना। ऑयल पंप का जो है पेच हमने खोल लिया है। तो अभी ऑयल पंप की प्लेट खोल के देखते हैं ऑयल पंप ख़राब है कि नहीं। तो अभी इसको जो खोलने का जो स्पेशल टूल है, अभी देख सकते हैं ये स्पेशल टूल है, इसी से खुलता है, नहीं तो ये पेच ख़राब हो जाते हैं। तो अभी इसको पहले खोल देते हैं। भाई टूल अच्छा होना चाहिए अगर काम कर रहे हैं लग्जरी कार का, तो क्योंकि भाई टूल से ही अच्छे अच्छे काम हो जाते हैं। ये टूल से एक खासियत है कि इसका पेच जो है एक भी स्लिप नहीं होता। अभी देखिए इसका खांचे में जो है ऐसे लग ही नहीं रहा कि इसमें कोई पेचकस लगा था, है ना। तो ऑयल पंप जो है ये देखिए, इधर देखिए, ये लाइनिंग दिख रही है ना ये वाली, तो ये भी कटना स्टार्ट हो गया था। ये देखिए इधर से भी कट गया है, पूरा कट गया है ऑयल पंप। ये भी कट गया है। तो ऑयल पंप हमें चेंज करना पड़ेगा क्योंकि कट गया है, क्योंकि सारा खेल ऑयल पंप का ही होता है। अगर इंजन बन रहा है, ऑयल पंप नहीं डालेंगे, अगर ख़राब रहेगा फिर भी सीज हो जाएगा इंजन। तो ऑयल पंप भी हम चेंज करेंगे और इसका जो चल्ले है वो भी देख लेते हैं ख़राब है कि नहीं। तो एक कुछ तो ख़राब है, कुछ तो सही है। ये सही है, अभी मान लो ये भी सही है। तो जो ख़राब है देख सकते हैं 4 पीस ख़राब है इसका ज़्यादा। ये देखिए इसकी जो अंदर की स्प्रिंग है वो टूट गई है, तो ये ख़राब हो गया है। तो इसको भी हम चेंज करेंगे। तो 4 पीस चल्ले ख़राब है और जो कनेक्टिंग रॉड है वो भी ख़राब है। अभी देखते हैं कौन सी ख़राब है इसकी। ये देखिए पूरा अंदर देखिए, ये पूरा एकदम कट गया है। तो कनेक्टिंग रॉड भी हमें चेंज करनी पड़ेगी, ये वाली 4 नंबर की, और एक कनेक्टिंग रॉड चेंज करनी पड़ेगी जो एकदम लोकल लगी है। ये देखिए ये कनेक्टिंग रॉड एकदम लोकल लगी है ये वाली, क्योंकि जब पहले इंजन बना था तो ये कनेक्टिंग रॉड नहीं डली है। इसमें कैसे पता करें लोकल है कि ओरिजिनल है। अभी देखिए जो इसका मार्का है, देखिए किस टाइप का दिया हुआ है मार्का। कि कनेक्टिंग रॉड है, इसको कैसे पता करें कि ये लोकल है कि ओरिजिनल है। अभी देखिए ये एकदम नकली है। तो इसका जो मार्का दिया हुआ है देख सकते हैं किस टाइप में दिया है, 617। और इसमें जो ओरिजिनल में मार्का दिया हुआ है किस, देखिए ये देखिए इस तरीके से कुछ। तो एक तो ये पहचान होती है ओरिजिनल की, देखिए ओरिजिनल। बाकी ओरिजिनल की बात ही कुछ और होती है, जब दोनों साथ में रखो तो पता चल जाता है कौन सी ओरिजिनल कौन सी देसी है।
तो 2 कनेक्टिंग रॉड हमें चेंज करनी पड़ेगी इसकी। बाकी स्लिप लगवाएंगे, रिंग डालेंगे, वाल सील हेड का पूरा काम होगा। तो पूरा ओवरहाल ही बनाना पड़ेगा हमें। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।